ਸਤਿਕਾਰ ਯੋਗ ਸਾਰੇ ਭਾਰਤ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ, ਮੇਰੇ ਭਰਾਵੋ, ਭੈਣੋ ਅਤੇ ਬੱਚਿਓ, ਅੱਜ ਸਾਡਾ ਸਿਰ ਝੁਕਦਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਨੀ ਗਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ ਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਤਿਆਗ ਕੇ ਅਤੇ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਬੈਠੇ ਜੇ। ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਬਹਾਦਰ ਜੇ, ਯੋਧੇ ਜੇ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਬਣਦਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਆਪ ਜੀ ਦਾ। ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਸਰਦਾਰ ਕਸ਼ਮੀਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਨ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਬਾਰੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਕੇ ਗਏ ਹਨ। ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਸਰੀਰ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਸਰੀਰ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਭੋਜਨ, ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਸੜਕ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਬੈਠ ਗਏ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਭੋਜਨ ਹੈ ਨਾ ਗੁਰੂ ਸਵਾਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਇਹ ਹਰ ਜੀਵ ਖਾਂਦਾ ਹੈ। ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਇਹ ਭੋਜਨ ਉਹ ਵੀ ਖਾਂਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹ ਭੋਜਨ ਉਹ ਗਰੀਬ ਵੀ ਖਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਦੀ ਕਦਾਈ ਬੇਸ਼ੱਕ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮਿਲਦੀ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੋਂ ਵੀ ਮਿਲੇ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਪੇਟ ਭਰੇ। ਬਾਬੇ ਫਰੀਦ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਬੜੀ ਸੁੰਦਰ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਫਰੀਦਾ ਮੌਤੋਂ ਭੁੱਖ ਬੁਰੀ, ਫਰੀਦਾ ਮੌਤੋਂ ਭੁੱਖ ਬੁਰੀ, ਰਾਤੀਂ ਸੁੱਤੇ ਖਾ ਕੇ ਅਤੇ ਦਿਨੇ ਫੇਰ ਖਲੀ। ਇਹ ਉਹ ਭੁੱਖ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਉਸ ਭੋਜਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਜੇ। ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਕੁਛ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਤੱਕ ਸਪੀਕਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਸੰਗਤ ਅੱਜ KMP ਰੋਡ ਜਾਮ ਕਰਨ ਕਰਕੇ ਘੱਟ ਹੈ, ਪਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਸਰੋਤਾ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਹਿ ਕੇ ਸੁਣਦਾ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਟਰਾਲੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ। ਹਰ ਸੁਣਨਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਆਦਤ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਤਰਜੀਹ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸੁਭਾਅ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣੀਏ। ਜਿਹੜੇ ਭੋਜਨ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਉੱਤਮ ਖੇਤੀ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਉਸ ਖੇਤੀ ਨੂੰ ਸਮੇਂ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਹੇਠਾਂ ਲਿਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਉਪਰਾਲੇ ਕੀਤੇ ਹਨ, ਜੋ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਲਿਆਂਦੇ ਹਨ, ਅਤੇ ਇਸ ਦਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਭੁਲੇਖਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਭੁਲੇਖਾ ਤਾਂ ਬਸ ਅਜੇ ਇੰਨਾ ਕੁ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਇਹ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਏ ਜੁਰਮਾਨੇ ਦਾ ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿ ਪਰਾਲੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗ ਲਾਏਗਾ ਅਤੇ ਉਸ ਨੂੰ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਜੁਰਮਾਨਾ ਅਤੇ ਨਾਲ 3 ਸਾਲ ਦੀ ਕੈਦ ਹੋਵੇਗੀ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਉਂਗਲਾਂ ਪਾਲੀਆਂ ਸੀ, ਮੋਹ 'ਚ ਇਹ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ ਵੀ ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਜਾਇਦਾਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਇੰਨਾ ਜੁਰਮਾਨਾ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਪਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਅਸੀਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਅਵੇਸਲਾ ਪਾਣ ਵਿਖਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਦੇਖੋ, ਪੜ੍ਹਾਈ ਲਿਖਾਈ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਪਰ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ, ਨਹੀਂ ਵਾਚਾਂਗੇ ਅਤੇ ਉਸ ਬਾਰੇ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ। 3 ਕਾਨੂੰਨ 2 ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਜੋ ਆਏ, ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਚਿਆ, ਵਾਚ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੱਸਿਆ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ ਅਤੇ ਲੋਕ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਗੇਟ 'ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਵਾਜਾਂ ਮਾਰਦੇ ਸਾਂ, ਭਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਖੇਤੀ ਦੇ ਮੌਤ ਦੇ ਵਰੰਟ ਆ ਗਏ ਹਨ।
पर कई ने सुनिया कई ने ना सुनिया जा सुन के अनगहली कर दिती। उस अनगहली का सिट्टा ही है कि आपां नूं इन्हां सड़कां ते बहना पै गया, क्योंकि जिन्हां कोलों तुसां ये भा लैने सन इन्हां बारे पुछना सी, जिन्हां नूं आपां वोटां पाउणे आ, असीं किते उन्हां नूं भी नहीं पुछ सके। पता नहीं किहड़े दबा सन, ये उह ही जाणदे हन, पर साडा इक फर्ज सी जदों 5 साल तों बाद कोई भी लीडर कोई भी पार्टी पिंड दे विच जांदी है तो वह अपना एक मैनीफेस्टो दिंदी है। वह मैनीफेस्टो की किसी ने कभी ध्यान नाल पढ़िया सुनिया है जां कभी उस ते किसी ने सवाल किए हैं? बस असी तो इको ही लकीर दे फकीर बने हुए हाँ कि एक ने दूजी पार्टी च चले जाना, एक ने दूजी वाले चले जाना है। तो जो साडे हकी मंगा सन, जिन्हां दे वास्ते कदी सानू बजुर्ग कहिंदे हुंदे सन, कहिंदे तुसी खेती ते करदे जे पर तुहाडियां चार अखां होणियां चाहीदियां ने, किवें कि जो तुसी कमांदे जे इस नूं वेचण वास्ते हकूमतां की करदियां ने, दो अखां दिल्ली चाहीदियां ने ते दो अखां तुहाडे खेत विच चाहीदियां ने। पर असी की कीता, असी अखां बंद कर लईआं, केड़ियां दिल्ली वालियां। जदों देश दे विच भुखमरी सी ते बाहर ठूठा फड़ के मंग के लियांदे सन साडे नेता बाहरों अनाज, ते आके फिर कहिंदे सन कि किसान वीरो तुसी मेहनत करो ते अनाज इन्ना पैदा करो कि कोई भी देश का नागरिक भुखा ना समें। पर होया कि तुसी तां उन्हां दी ये गल मन लई ते इन्ना कु अनाज पैदा कर दिता कि अज उन्हां दा तुहाडे अनाज तो मूँह मुड़ गया। ये क्यों मुड़िया? क्योंकि तुसी दिल्ली वाली अखां बंद कर लईआं। जदों सरकारी रेट आए सन उदों तो लैके ही तुहाडी जिहड़ी कोई सेहत है आर्थिक तौर पर ठीक होनी शुरू हुई सी, जदों MSP आई सी, हौली हौली वाध्या वाध्या तुसी कोशिश कीती आई, किसान जथेबंदियां ने भी कोशिश कीती, चलो कुछ रेट वधे पर उन्ने नहीं वधे जिन्ने वधने चाहिए सन, क्योंकि तुहाडियां अखां बंद सन। जिन्हां ने अखां खोलियां सन उन्हां सारे किसे नूं वेख लो 200 गुणा वध गया, किसे दा रेट 300 गुणा वध गया, ते तुहाडा रेट किन्ना वधिया? 19 गुणा। जे साडियां अखां खुलियां हुंदियां कि असी भी कहना सी भी साडा रेट भी बरोबर वधना चाहीदा है। जे देश दा जवान राखी करदा है बार्डर ते देश दा किसान ते गरीब ये भी मेहनत करके भोजन पैदा करता है, कि इंदे वास्ते कोई पेंशन नहीं, इंदे वास्ते कोई सहूलत नहीं, क्यों नहीं दिती गई? क्योंकि साडियां अखां बंद सन। अखां किन्ने खोलनियां सन? किसान वीरो, मजदूर वीरो, अखां विद्या ने खोलनियां सन। जिहड़ा ज्ञान, जिहड़ी पढ़ाई लिखाई सानू स्कूलां दे विच कराई जांदी सी, उसने साडियां अखां खोलनियां सन। पर असी उत्थे भी मार खा गए, क्योंकि डिग्री लैनी होर गल है ते उस पढ़ाई दे विचों नॉलेज लैनी होर गल है। जदों भी असी नॉलेज वास्ते पासे नूं जावांगे सानू उस विच चंगे ते मंदे दा पता लगेगा। इस वास्ते कुछ तां साडी अनगहली, कुछ सरकारां नूं मौका मिल गया ते उन्हां ने तुहाडियां फसलां दे रेट पूरे नहीं वधाए। आ हुण तक स्वामीनाथन रिपोर्ट सरकारां ने लागू नहीं कीती, क्यों? क्योंकि उन्दे च तुहानूं वध रेट देना पैंदा है।
ते ओ सोचदे ने कि इन्हां नूं जे वध रेट दे दिता तो ये तो अमीर हो जाएंगे, ये तो समर्थ हो जाएंगे। सो इस तों सानू समझ लेना चाहिदा है कि जो भी राजकर्ता घराने हन ये तुहानू कोई चंगी पढ़ाई लिखाई जां चंगी सेहत नहीं देना चाहुंदे। कि तुहाडा बच्चा पढ़ लिख के डीसी नहीं बन सकता, तुहाडा बच्चा पढ़ लिख के जज नहीं बन सकता? बन सकता है, पर विद्या ही इन्नी महंगी कर दिती कि तुसी पढ़ाउण दे लायक ही नहीं रहे। जे तुहाडे कोल आर्थिक तौर ते कमजोर हाँ तो आप किवें अपने बच्चों नूं पढ़ावांगे? असल लोड़ सी सानू विद्या दी। जे साडे कोल विद्या हुंदी तो फिर सानू सारी समझ आ जानी सी कि असी शुरू तो लै गई अपनिया जो हक्की मंगा हन वो पूरियां करा लेनिया सन। चलो देर आए दुरुस्त आए, हुण भी जो असी सारे इकट्ठे होए हाँ एक तो एक सांझी वालता जेड़े लोग सानू आपस दे विच लड़ांदे सन वो साड़ी इत्थों दूर हो गई, क्योंकि असी सारे भारतवासी इकट्ठे हो गए ते इकट्ठे होके ही ये जो अंदोलन जीते जाते हैं। सो गल मैं भोजन की कर रहा सी, किसान वीरो बेशक अज भोजन जिहड़ा आपां कर रहे हैं पैदा ये पेस्टीसाइड दे राही पैदा हुंदा है, खादा राही पैदा हुंदा है। तुसी खाद ना पाओ, तुसी पेस्टीसाइड ना पाओ ते तुहाडी खेती नहीं हुंदी। पर तुहानू ये भी पता होना चाहिदा है कि पेस्टीसाइड दे साइड इफेक्ट की हन। अज हर परिवार दे विच जिन्हें जी हैं लगभग अद्ध तो ज़्यादा बीमार रहिंदे हन। कि पहला भी कभी इस तरह होया सी? असी तो अपने परिवारों में छोटे हुंदिया कभी सुनिया ही नहीं सी कि होया कोई विरली माड़ी मोटी खंघ की बीमारी आ गई, कोई नज़ला हो गया। ये बीमारियां क्यों आईया? ये भी इन्हां दी देन है जिन्हां ने सानू पेस्टीसाइड लिया के दिते, जहरीलियां खादा लिया के दितियां ते क्या वध अनाज पैदा करो क्योंकि देश भुखा है। तुसी तां उह काम कर दिता पर तुसी अपना भी सारा कुछ गवा लिया। की गवाया? ध्यान नाल सुनिया जी, सब तो पहला तो तुसी अपनी धरती गवाई जेड़ी अज जहरीली होई पई है, उस दे नाल पानी गवाया, पानी दे नाल हवा गवाई। हुण इह कहिंदे ने कहिंदे ऑर्गेनिक खेती करो। किसान वीरो तुसी तां सारे ऑर्गेनिक ही करदे सी जो साडे बजुर्ग सन, जिन्ने साडे बजुर्ग सन वो सारे ऑर्गेनिक खेती करदे सी, वह कड़ा पेस्टीसाइड पाउंदे सन? पेस्टीसाइड तां इन्हां ने पाउणा शुरू कराया, एजेंसियां आ गईयां, कंपनियां आ गईयां जिन्हां ने अरबां पति खरबां पति पता नहीं किन्ने किन्ने अमीर हो गए ते तुहानू आ सड़कां ते बिठा दिता। दूजा, हर घर दे किन्ने जीव बीमार रहिंदे हन, कदी सोचिया है? ये बड़ा एक सोचण दा विशा है, ये कोई छोटी मोटी गल नहीं किसान वीरो, ये बहुत वड्डियां गल्लां हन, बहुत वड्डियां साजिशां हन जिहड़ियां कि पिछे कम करदियां हन। जदों तुसी गुड़ पा के चाह पींदे सी जां शक्कर दी चाह पींदे सी तां तुहानू किसे नूं कदी शुगर होया सी? जदों इन्हां ने चीनी तैयार करके दित्ती ते अज हर कोई कहिंदा है चिट्टा लून ते चिट्टी चीनी ये खास बीमारियां हन। जिहड़ा नमक तुसी पाकिस्तानी नमक कहिंदे सी खांदे सी, कि उसका कभी नुकसान होया सी? आयोडीन आ गया, इन्दे विच है कि इन्हें चैक से कराओ,
सब तो वड्डा नुकसान उनके मौके दे लून ने किया है। किथे देसी लून हुंदा सी उनका बिल्कुल नुकसान नहीं सी। इसे तरह ही ये जो नवा मॉडल मॉडर्न खेती जिहड़ी आ गई है इस तो तुहानू जागरूक होने की बड़ी तकड़ी लोड़ है। ठीक है समय के बदलदे आपां बदलना चाहिए है पर इन्ना भी बदलना नहीं चाहिए कि असी अपने सभ्याचार नूं भुल जाइए। साडा सभ्याचार हुंदा सी जदों कोई असी विआह करदे सी तां सारे जिन्ने भी आंढ गुआंढ दे हुंदे सन कट्ठे हो के एक एक बंदा हुंदा सी ते सारे कट्ठे हो के उस कारज नूं कर लैंदे सी। किसे दा कोई खर्चा नहीं सी। जदों तो लैके मॉडर्न सिस्टम आ गया असी VIP हो गए ते खर्चे साढ़े कित्थे पहुँच गए। निरे खर्चे नहीं पहुँचे नाल दी नाल बीमारियां नूं जन्म दिता। जिहड़े तुसी पैलसां दे विच विआह करदे जे कि तुहानूं पता है सारी चीज़ उत्थे वधिया हुंदी है किन्ना जहर छिड़किया हुंदा है उन्हां चीज़ां दे उत्ते। परिवार बिल्कुल ठीक ठाक जाता है तो शाम को आके बीमार हो जाते हैं। ये सोचने लिया गल्लां हन आ विद्या की गल लै लो। अज जे रैलियां करनिया ने सरकारां ने पार्टियां ने उत्थे कोई कोरोना नहीं। आ स्कूल बंद होया नूं देखो साल तो उपर समा हो चलिया है उन्हां बच्चों का की हाल होवेगा। जिहड़े बच्चों विद्या तो कोरा रखा जा रहा है कितने कहिंदे हुंदे सन बच्चों मोबाइल ना दिओ क्योंकि मोबाइल दे विच बच्चे नैगेटिव बहुत कुछ वेख लैंदे ने ते अज खुद ही कहिंदे ने पढ़ाई असी मोबाइलों से करावांगे। ये तुसी सोचना है आप भी असी जा किहड़े पासे नूं रहे हां। ये करोना है ना जो किसान वीरो तुहानू दिल्ली का किसी नूं करोना नहीं होया। तुसी इत्थे बैठे जे सारे मूँह खुले हुए ने सारिआं दे इत्थे तक हुण ही होया ते जिथे स्कूल लगने ने उत्थे करोना हो जाता है। होर सुन लो कहिंदे ने टीचर स्कूलां च आ जाण बच्चों की लोड़ नहीं। किड्डी हैरान करन वालियां गल्लां ने। इन्हां तों चौकस होण की बड़ी तकड़ी लोड़ है समय की लोड़ है। जे असी इस समय के विच अपने बच्चों नूं सही विद्या ना दिती अपने घरां वाल सही ख्याल ना किया ते जो पेस्टीसाइड का भोजन जां जो कार्बोरेट कनारियां का बनिया होया भोजन रेडीमेड तैयार पर तैयार और निरा बीमारियों का घर है। परमात्मा ने एक सुंदर शरीर बनाया है ये बीमार होने वास्ते नहीं बनाया। तुसी कभी खोज करिया जे जिहड़े कोई डॉक्टर हैं उन्होंने कभी पूछा जे जो सर्जरी करते हैं अपना बाहरला शरीर से छड़ दिओ तुसी अंदर देखो ये कितना सुंदर शरीर है। जो चीर फाड़ करके दे कितना सुंदर शरीर है अंदरों अपना। मैं कहना ये तो एडा सुंदर परमात्मा ने बनाया है कि तो सारी उम्र बीमार नहीं हो सकता। बीमारियों के कारण कुछ होर हैं जिन्हां ते तुहानू सारयां नूं गौर करन दी बड़ी वड्डी लोड़ है। जे अज साडा भोजन संतुलित होवेगा वधिया होवेगा जहरां तों मुक्त होवेगा ते असी अपनी सेहत ठीक रखांगे ही असी अपने आले दुआले नूं जिथे भोजन खवावांगे उन्हां दी वी सेहत ठीक रहेगी। पर होया कि साडियां लोड़ां इन्नियां वध गईआं ने कि साडा हुण उस पासे नूं जाणा बहुत मुश्किल है। पर फिर भी मैं इन्नी कु बेनती जरूर करां क्योंकि बहुत दूर तक लाइव चल रहा है कि ज़्यादा नहीं अपनी योग्यता जरूर ऑर्गेनिक खेती करो अब्बलता वध करो नहीं तो अपने योग्यता जरूर करो ताकि असी अपने आप नूं सेहत नूं ठीक रख सकीए
ते अपने बच्चों पढ़ाई की तरफों वध तो वध कोशिश करके पढ़ाना चाहिए है। जे साडे कोल विद्या नहीं, साडे कोल ज्ञान नहीं, तो सानू कोई भी बंदा राह तो भटका के दूजे राह पा सकता है। इस वास्ते गुरु नानक पातशाह ने 550 साल अज तो पहला शब्द नू लिया के सानू कहा सी कि तुहाडा अज तो बाद शब्द अगवाई करेगा। तो गुरु गोबिंद सिंह महाराज ने तो धन गुरु ग्रंथ साहिब जी नू मत्था टेक के ये गल कह दिती सी कि अज तो बाद हुण तुहाडा जो गुरु है वह धन गुरु ग्रंथ साहिब जी है। ये गुरु कले सिखां दा नहीं, ये सारी दुनिया का गुरु है। ये शब्द है, ये शब्द तो बिना कौन पढ़ सकता है। इन्ना जरूर फर्क है कि असी शब्द नू पढ़िया नहीं, जे पढ़िया है तो फिर इस नू समझिया नहीं। जे समझण दी थोड़ी वाली कोशिश कीती है फिर अमल नहीं कीता। इन्ना सारिया चीज़ां वल्ले बहुत वड्डा ध्यान देने की लोड़ है, बहुत वड्डा। अज सारी दुनिया नू, सारी मानवता नू ये शब्द ये गुरबाणी संदेश देती है। उपदेश क्यों वरना को सांझा आप सवेर तो लैके सारे धर्मां ने आपो अपने तरीकों के नाल उस अकाल पुरख का नमस्कार किया है, सत्कार किया है। एदो बाद होर एका की हो सकता है तुहाडा। सो लोड़ है ये सेके नू आपां कायम रखना है। ये ना होवे कि आपां इत्थों ये मोर्चा जित के जे पिंडां च जाइए, घरां च जाइए, ते सारा कोई भुल जाइए। इत्थों दे स्कूल दा पढ़िया होया बच्चा भुलना नहीं चाहीदा, क्योंकि इत्थे तुसीं ओह कक्कर हंडाया है, इत्थे ओह लोह ओह धुप हंडा रहे जे जिहड़ी तो डरदे लोकी एसी दे अंदर पए होए हन। इस वास्ते ये स्कूल दे विचों पढ़ के अपने घरां दे विच जा के अपने घरां नू स्वर्ग बनाउणा है। ते मैं एक बेनती कर देवां, सब तो पहला अपने आप नू ठीक करना हुंदा है। जे असीं आप ठीक हाँ ते तां ही साडा हक बनता है कि मैं अपने बच्चे नू कहां। जे मैं आप ही ठीक नहीं ते बच्चे नू की कहांगा। फिर एक मेरी बेनती होर है, परिवार कले कले हुंदे जा रहे हैं, कट्ठे बह के लंगर छकना चाहिदा है। रात नू सारा परिवार जदों कट्ठे बह के लंगर छकेगा वह अपनियां दुख सुख दियां गल्लां भी करेगा, कोई उन्नी निक्की होई हुई उन्दे ते विचार भी करेगा। अगे परिवार इसे तरह चलते सन, अज दिन का कोठी जा माडल आया, आपो अपने कोठी के विच टीवी लगे हुए ने, टीवी से पता नहीं की देख रहे ने, फिर कहिंदे ने साडा सभ्याचार टुटता जा रहा है। सभ्याचार टुटन के कुछ कारण होंगे। इस वास्ते साडे गुरु साहब ने सानू अपने सभ्याचार दे विच रह के सर्व सांझी वालता का उपदेश दिता है। असी सारे एक हाँ ते एक ही रहांगे। सो खास करके मेरिया बेनतियां फिर ये हैं जो मेरे वीर पिछे घरां दे विच बैठे हैं, देखो कणक दा एक हफ्ते दी है, हफ्ते दे अंदर अंदर सारी कणक वड्डी जानी है, कईयां दी वड्डी भी गई है। कोई गल नहीं, कणक दा बहाना ना लाया करो। ये मोर्चा वार वार मोर्चे नहीं लगते, ये मोर्चा जो लगा है तुसां जित के जाना है, मोर्चा तो जितिया ही पिया है। बस इन्ना जरूर है तुसां इसका सहयोग करना है। पिछों जिस तरीके नाल भी कोई सेवा करता है उसका बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि बड़े ढंग ने सेवा करन दे। कोई घर बैठे भी सेवा कर सकता है, कोई इत्थे आके सेवा कर सकता है, कोई होर भी तरीके नाल सहयोग दे सकता है। सो सारयां दा इस अंदोलन विच सहायता करन दा बहुत बहुत धन्यवाद। सो इन्ना कोई कहिंदिया हो सकता है बोलदियां तो थोड़ा बाला कोई वध घट भी निकल जाता है, दास माफ़ी चाहता है, संगत असीस बख्शे, अगह वास्ते शुद्ध बोल सकी। वाहगुरू जी का खालसा, वाहगुरू जी की फतेह। बहुत बहुत धन्यवाद है जी। सन